Very good evening to all of you. Due to some meeting in morning, our lecture is not able to conduct. And it is very short of time to finish your syllabus and the examination. Maybe you have the examination for your second test and then submission, and then again there is examination till June, mid and till August. And in full July, you have the examination. And from 22nd of June, your examination for the non-theory subject will be started. So we'll try to finish your syllabus. Whatever remain is very few, any 4 unit and 5 unit is very small. And we will try to finish in very short time. There are some extra lecture you have to join for that, or I will record the lecture and send to you. So this one, the safety and management. So you know that in every organization or any project, we need to follow the safety rules or safety management system. So there are some places of work in construction industries, there are always risk of falling some hammer or the material or the tools from the height, or due to the fall of liquid or concrete or cement mortar, maybe the people may skid from the floor. So that's why the state, you have to follow the safety rules, and that is nothing but safety management system. So that's why the safety rules and management system and safety precaution, how to will take, you should know, and that is included in your this syllabus is management. Myself, Professor Naveed Akhtar Mirza, we will talk about the safety management today. So the unit outcome is the state of general safety norms for the given case, or it is the safety norms to be followed, or safety practices you have to follow for your at work the place. So it says the general safety norms required to be taken in the given case. And here we see the content or the learning objective of this unit is to understand the importance and need of safety management, also to know the general safety norms for an industry or an organization, apply safety norms in case of woodworking machine, we'll see today, and safety norms for the industrial units, preventive measures to be taken to avoid the accidents, definition of accident, types of industrial accident, causes of accident, fire hazard, fire drill, safety procedure and work permit, etc. is nothing but the content of this unit. And today you can apply a safety norm in case of wood working machine as an example. So you should, when you are working on the field mostly or on the shop floor, so you should follow the safety precautions, safety norms, and the preventive measures also to be taken. So we will see today the safety norms one by one. There are many points we have to understand. This subject is theoretical and less interactive. That's why the students, they are not mostly interested to join the lecture. But they didn't
know that this subject is having too much importance when you are working in, you will complete your course and you will go or join any organization or the industry, you should know all these things. The importance of subject, they don't know. If you know this, if they know the importance of the subject, definitely they will join, but they don't know the importance of the subject, and that's why they are not joining. So we'll see the introduction and what is the industrial safety, why it is important, need of the safety management system, and general safety norms, and maybe some case study. Take hold of safety before an accident takes hold of you. Remember, safety start with you. Always when you say something to another person, you should take care of yourself first, because the safety starts with you. If you will follow the safety precaution, then your subordinates and the workers, they will follow you. So here the introduction, what is the industrial safety and why it is important, you can see, and one by one. What is the safety? Safety is a very important aspect for any industry. As an accident-free environment boosts the morale of the team members working in a hazardous situation. So this is the safety. Safety means continuing a healthful living without injury and freedom from danger of harm. These are the safety definition. Safety क्या है? हिफाजत अपने आप की करना, ये सबसे पहले है. फिर हमारे वर्क प्लेस पर हिफाजत करना, अपने आप को गिरने से बचाना, किसी और चीज़ के फॉल होने से, रिस्क से बचाना, स्लिप होने से बचाना. कोई टूल हमारे हाथ से गिर गया तो हमारे पैर पर ना गिरे, और गिरे तो उसके लिए सेफ्टी सूट हमारे पास हो, तो उसकी हिफाजत करना. These all are coming under the safety precautions. क्योंकि सिविल इंजीनियरिंग में आप देखते हैं कि हम लोग साइट पर काम करते हैं, हाइट पर काम करते हैं, और फ्लोर पर जो काम करते हैं वहाँ पर भी कील होते हैं, और अगर फ्लोर फिनिश हो गया तो वाटर अगर है या ऑयल गिर गया तो सरफेस इस फ्रिक्शन लेस स्किड होने के चांसेस है. तो ऐसी जगहों पर हमको ये प्रिकॉशंस लेना बहुत ज़रूरी है. दैट्स वाई सेफ्टी प्रिकॉशंस आर मस्ट बी टेकन, एंड यू शुड नो द व्हाट आर द नाउंस फॉर द सेफ्टी, देन ओनली यू कैन डू द प्रिकॉशन. एंड सेफ्टी रिफर्स टू द प्रिकॉशन टेकन बाय पीपल टू प्रिवेंट एक्सीडेंट, डैमेज, लॉस, हार्म एंड पोल्यूशन. सेफ्टी ऑल्सो इम्प्रूव द वर्किंग कंडीशन फॉर द बेटर हेल्थ. Safety creates an accident-free environment, boosts the morale of the team working in a hazardous situation in industries, safeguards human life, particularly in the high-risk areas, to reduce the risk of people and the process, helps to increase the rate of production, reducing production costs and damage to equipment and machinery, preventing premature death of the worker who are an asset to the society. Requirement considered by the management as a part of responsibility arises from Ministerial Act. तो हम देखते हैं कि सेफ्टी की जो ये बातें हैं हम लोगों ने यहाँ पर देखी वन बाय वन. इट जस्ट रिटन ऐसा नहीं है. यू हैव टू फॉलो दिस सेफ्टी प्रिकॉशंस. सेफ्टी क्या है इसके ताल्लुक से बोला गया. सेफ्टी ऐसा नहीं है कि सेफ्टी सिर्फ हमारी खुद की सेफ्टी हो. सेफ्टी में आपको मशीन जो आप इस्तेमाल करते हैं उसको भी सेफ्टी सेफली कैसे हम वर्क कर सकते हैं मशीन पर, वो भी इम्पोर्टेंट है. मशीन की सेफ्टी भी इम्पोर्टेंट है. दूसरे जो वर्कर आपके साथ काम कर रहे हैं उनकी सेफ्टी भी इम्पोर्टेंट है, और ओवरऑल द इंडस्ट्री आपकी जो है जो ऑर्गेनाइजेशन है उसकी सेफ्टी भी वेरी इम्पोर्टेंट है. तो ऑल आर द इंटर रिलेटेड. और अगर सेफ्टी है
ह्यूमन लाइफ यू आर सेविंग, मशीन आप अगर सही तरीके से सेफ्टी प्रिकॉशंस लेके अगर वर्क करते हो तो लाइफ मशीन की लाइफ बढ़ती है ना। तो ऑल दीज थिंग्स आर कम अंडर द सेफ्टी मैनेजमेंट, इट विल कम अंडर द सेफ्टी मैनेजमेंट और इन द सेफ्टी। व्हाट इज द इंडस्ट्रियल सेफ्टी? Industrial safety primarily is an activity of management with reducing, controlling, limiting hazard, risk, accident from the industry to protect its employee and assets. So safety, industrial safety क्या है? ये primary activity है। कोई भी काम करने से पहले आप देखेंगे, कोई भी जो बड़ी company में आप अगर जाते हैं, बड़ी organization में, चाहे वो company of कंस्ट्रक्शन कंपनी हो, चाहे वो फार्मास्यूटिकल कंपनी हो, चाहे वो केमिकल कंपनी हो, चाहे पेट्रोकेमिकल कंपनी हो, चाहे आप रिग पर काम करते हो, चाहे आप शॉप फ्लोर में वर्कशॉप में काम करते हो, आप देखते हैं कि लोग अपने वो हिसाब से सेफ्टी शूज़ पहनते हैं, गॉगल सेफ्टी गॉगल्स लगाते हैं अगर वेल्डिंग कर रहे हैं तो, है ना, हेलमेट पहनते हैं अगर दे आर वर्किंग एट द साइट, सेफ्टी शूज पहनते हैं इफ दे आर वर्किंग विद द हैमर्स एंड अदर हार्ड थिंग्स, हैंड ग्लोव्स पहनते हैं, है ना। द पीपल वर्किंग फॉर द इलेक्ट्रिसिटी देन दे आर टेकिंग प्रिकॉशन टू अवॉइड द शॉक्स। तो दे आर मेनी हजार्डस थिंग्स इफ यू आर वर्किंग इन द इंडस्ट्री। तो ऑल दीज थिंग्स इफ यू आर टेकिंग द सेफ्टी प्रिकॉशन बिफोर दैट, that is called as the industrial safety, or safety is the primary in an all activity of management. Industrial safety is defined as the law, policies and protection put in the place to ensure plant and factory workers protection from hazards that could cause injury. So industrial safety kya hai ki hum policies banate hain, law banate hain, production ke rules banate hain, ताकि जो आदमी जो वर्कर्स हमारे काम कर रहे हैं साइट के ऊपर या फैक्ट्री में, तो उनको कोई रिएक्शन ना हो, उनको कोई चोट ना लगे, उनका कोई एक्सीडेंट ना हो, वो स्लिप ना हो, वो फॉल ना हो, उनके ऊपर कोई टूल ना गिरे। हाँ, कोई मशीनरीज है तो कटर मशीन है तो यू हैव टू टेक प्रिकॉशन, उनका हाथ कभी गया तो कट जाएगा। All the safety precautions or hazards are there in industry. So इसके लिए industrial safety is very necessary, और उसको हम क्या बोलते हैं, the law, policies and production rules put in a place to ensure the plant and factory workers protection from the hazards that could cause the injury, that could cause the injury to the people. So mostly that is the industrial safety. A quality or condition of being safe or protected from danger, injury, damage, loss and accident is all regarded as the safety, industrial safety. So that quality or protect or protection can be implemented by the norms, by the rules, by the precautions, by the protections, and it can be avoid the danger. It can be avoid the danger of electric shock, injury, damage to the health or loss and accident. So that is nothing but. Now we'll come to the importance of the safety. Why we need a safety? Safety की क्या खुसूसियत हैं, क्या अहमियत है? हम देखेंगे, बिकॉज ईच एंड एवरी एम्प्लॉय इन द इंडस्ट्री डिजायर टू वर्क इन अ सेफ एंड प्रोटेक्टेड ऑफिस। फॉर एग्जाम्पल, मैं अगर आपको मैं किसी वर्कर को काम पे लगाता हूँ, है ना, और वो जो फ्लोर पे काम कर रहे हैं वहाँ पर बहुत एक्सेसिव वाइब्रेशन है, तो क्या वो वहाँ पर हिम्मत करेगा काम करने के लिए? वो अपने आप को प्रोटेक्ट महसूस करेगा? नहीं करेगा, और उससे काम हैम्पर होगा। उससे क्या होगा, काम जो एक घंटे में होना है वो तीन घंटे में कंप्लीट करेगा। तो इसके लिए अगर वो अपने आप को सेफ और प्रोटेक्टेड फील करेगा, देन ही विल वो बिगर डरे काम करेगा। इसी तरह आप
बिल्डिंग का आउटसाइड का प्लास्टर चल रहा है 50 माले की बिल्डिंग पे, तो क्या करेगा आदमी? स्कैफोल्डिंग के साथ साथ आप सेफ्टी बेल्ट लगाते हैं, है ना? बगैर उसके अगर काम करेगा तो उसकी सेफ्टी है क्या? उसमें नहीं है। तो समटाइम दे डेयर टू वर्क विदाउट द सेफ्टी, बट इट इज रिस्की एंड इट शुड बी अवॉइडेड, एंड दैट प्रैक्टिस इज कंप्लीटली नॉट एक्सेप्टेबल एट द साइट। दैट्स व्हाई यू शुड थिंक बिफोर ऑफ स्टार्ट ऑफ एनी वर्क फर्स्ट ऑफ ऑल अबाउट द सेफ्टी। It is a duty and moral responsibility of industry to look after employees' protection. तो इसमें यह duty है, ये moral responsibility है industry या industrial person की या CEO की या head की, कि वो employees को safety और या protection के policies बनाए या provide करे। Okay? Because every year millions of industrial accidents occur which result loss of production time equivalent to loss in the millions of man and machine hours. So it is, safety is not only related with the human being only, their own safety of accident or anything, and safety in terms of machineries you are running, you are using, in terms of electricity you are using, okay, in terms of tools you are using. So all these precautions should be taken, aur uski wajah se aapka agar machine mein maintenance nikalta hai to aap ke bahut se production ka loss hota hai. Kyun hota hai? Agar aap properly machine ke liye lubricant chahiye aur wo lubricant aap nahi dalte hain to wear aur wear ki wajah se aapka machine mein kuch breakage ho jata hai, है ना? आप अगर प्रॉपर टूल नहीं प्रोवाइड करते हो सेफ्टी के साथ, प्रॉपर सेफ्टी के प्रोवाइड नहीं करते तो मशीनरी और टूल्स अपने बराबर वर्क नहीं करते। तो सेफ्टी इज नॉट ओनली रिलेटेड विद द ह्यूमन बीइंग्स और लेबर्स, इट इज रिलेटेड विद द मशीनरीज आल्सो, इट इज रिलेटेड विद द मटेरियल्स आल्सो, है ना? सीमेंट बैग हम ओपन एटमोसफियर में रखते हैं क्या जहाँ मॉइस्चर ज़्यादा है? नहीं रखते, हम बंद करके रखते हैं। यह भी एक तरह की सेफ्टी है, मटेरियल सेविंग होता है, है ना? रेनी सीजन है तो हम सीमेंट को और कवर करके रखते हैं, गनी बैग्स अच्छी तरीके से पॉलीथीन से कवर करते हैं ताकि मॉइस्चर का अटैक ना हो, ताकि वाटर इंटर ना हो और सीमेंट के कांटेक्ट में ना हो, हाइड्रेशन ना हो। तो इतना प्रिकॉशन हम लेते हैं हर चीज के लिए। तो ये ऑल दिस थिंग दे आर कमिंग अंडर द सेफ्टी। A serious workplace injury or death changes life forever for the families, for the friends, for the communities, and for the co-workers. Human loss and suffering is immeasurable and intolerable. That is why it is necessary to maintain industrial safety. So, our industrial safety is बहुत जरूरी है, क्योंकि हमारी जो human life है ये बहुत important है। एक जान अगर हम गंवाते हैं तो हजारों के काम हमारे लॉस में हम जाते हैं। फैमिलीज अफेक्ट होते हैं, दोस्त अहबाब और जो हमारे सोसाइटी के लोग हैं वो हर्ट होते हैं, उनको दुख पहुंचता है अगर कोई इंसिडेंट या कोई एक्सीडेंट होता है साइट पर तो, या वर्क प्लेस पर। तो इसके लिए हम पहले से प्रिकॉशन करें, पहले से सेफ्टी रूल्स को फॉलो करें, और दैट थिंग विल एक्सप्रेस एज द नीड और इम्पोर्टेंस होगा सेफ्टी इन डे टू डे लाइफ। नाउ वी टेक द नीड फॉर द सेफ्टी मैनेजमेंट। तो सेफ्टी मैनेजमेंट सिस्टम, सेफ्टी मैनेजमेंट इज वेरी नेसेसरी। तो सेफ्टी मैनेजमेंट इन टर्म्स ऑफ वर्क इंस्पेक्शन कैन से, इन टर्म्स ऑफ एक्शन ऑफ आइटम ऑफ ट्रैकिंग, इन टर्म्स ऑफ एम्प्लॉय ट्रेनिंग, इन टर्म्स ऑफ एम्प्लॉय क्वालिफिकेशन, इन टर्म्स ऑफ इंसिडेंट ट्रैकिंग, in terms of risk assessment, in terms of work site inspection. So these are nothing but the need for safety management. Agar hum dekhte hain one by one, it is a comprehensive management system designed to manage safety elements in the workplace. So management system is a continuous improvement process that reduces hazard and prevent incident.
तो मैनेजमेंट सिस्टम की ज़रूरत क्यों है कि इम्प्रूवमेंट प्रोसेस दैट रिड्यूस द हज़ार्ड एंड प्रिवेंट इंसिडेंट, इट प्रोटेक्ट्स हेल्थ एंड सेफ्टी ऑफ द एम्प्लॉयज, इट इंक्लूड्स पॉलिसी ऑब्जेक्टिव्स, प्लान, प्रोसीजर्स, ऑर्गेनाइजेशन रिस्पॉन्सिबिलिटीज एंड एट्सेट्रा एक्टिविटी दैट कैन रिड्यूस द एक्सीडेंट्स. It ensures a better working environment for employee and a place of employee in jobs suitable to their restrictions. It ensures a better working environment if safety precautions, safety system is there. So safety system ensures the better working environment for the employee and place employee in a job suitable for their restriction. It manages the significant safety risk including the aviation, petroleum, chemical, electricity generation, etc. The EHS enables, that is the safety management system enables companies to improve workplace health and safety by identifying and managing safety risks, tracking non-conformations, assigning corrective and the preventive action coordinate tool for the employee. All this will come under the need for the safety management. Now the what is the general norms for the safety, we'll see one by one. Be sure to perform job safely. Pehla hi sabse main important ye hai ki aap jo bhi kaam kar rahe hain usko hifazat ke zariye kijiye, safely karne ki koshish. Be sure to know hazards and how to protect. आपको क्या हजार्ड है, क्या हो सकता है, क्या तकलीफ हो सकती है काम करने से या कोई अकेली परफॉर्म करने से, उसके ताल्लुक से पहले से नॉलेज होना चाहिए. दैट इज देन ओनली यू कैन प्रोटेक्ट योर सेल्फ. वियर द रिक्वायर्ड पीपीई, आपको पहनना चाहिए पीपीई यानी पर्सन प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट. तो आजकल हम लोग देख रहे हैं कि पीपीई किट बहुत सुन रहे हैं हम लोग लॉकडाउन में, है ना. हॉस्पिटल्स में मोस्टली डॉक्टर्स जो पीपीई किट पहनते हैं, उनका पूरा चेहरा, उनका पूरा जिस्म सर से पांव तक पूरा ढका होता है, हैंड ग्लोव्स होता है, गॉगल होते हैं, सेफ्टी गॉगल्स होते हैं, है ना, शूज होते हैं अलग तरह के, एंटी स्किप. तो ये सब हम लोग देख रहे हैं. तो व्हाई दिस पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट पीपीई रिक्वायर्ड, है ना. जब हम कोई ऐसी जगह जाते हैं जहाँ पर हमको तकलीफ, उससे हजार्ड हो सकता है या वो हजार्ड से हमको इन्फेक्शन हो सकता है, तो हम पहले से पीपीई किट पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट का यूज़ करते हैं. Use equipment, tools and machinery properly. It is also very important. आप मशीन चालू करके छोड़ सकते हैं क्या? नहीं. मशीन आप चालू किए, आपका काम हो गया, बंद कर दीजिए, है ना. मशीन कहाँ पर यूज़ कर रहे हैं? बैंक प्लेस है तो अवॉइड कीजिए उसको, अननेसेसरी पुट करने के लिए अगर हैंडी है. अदरवाइज यू शुड यूज़ द मशीनरीज प्रॉपरली. प्रॉपरली भी मीन्स उसके जो सेफ्टी मैनेजमेंट है, उसका जो तरीका है, उसको जो एक्सप्लेनेशन हमको दिया इस्तेमाल करने का, मशीन इस तरह से इस्तेमाल करना ताकि एक्सीडेंट से बचा जाए. कीप वर्क एरियाज एंड इमरजेंसी एग्जिट क्लियर. ये बहुत इम्पोर्टेंट पॉइंट है कि आप जहाँ काम करते हो वो जगह और जहाँ से इमरजेंसी एग्जिट है, आप देखते हो कि बड़ी बड़ी कंपनीज में, ऑर्गेनाइजेशन में एग्जिट डोर होते हैं आपको भागने के लिए इमरजेंसी के टाइम में. इसी तरह आप कभी एरोप्लेन में सफ़र किए तो उसमें भी होता है, ट्रेन में आप सफ़र किए तो वहाँ पर भी सेफ्टी विंडो होती है, अगर कोई फायर हो गया, कुछ अनफोर्सिंग्स हो गई तो उसमें से निकल सके. इसी तरह बस में भी आप देखेंगे सेफ्टी विंडो होती है. तो दैट इज़ नथिंग बट सेफ्टी डोर्स एंड सेफ्टी विंडोज आर प्रोवाइडेड फॉर द इमरजेंसी एग्जिट. तो इसी तरह इंडस्ट्री में भी
जहाँ से हम लोग को निकलना है सेफ्टी के लिए, जहाँ पर हमको इमरजेंसी के टाइम से भागना है, ऐसी जगहों पर कोई भी डंपिंग मटेरियल स्टोरेज या कोई ऐसी चीज़ फिनिश गुड्स वगैरह रखना नहीं चाहिए जो हैम्पर करे इमरजेंसी सिचुएशन में. तो दैट इज नथिंग बट दैट कीप आवर एरिया एंड इमरजेंसी एग्जिट क्लियर. ऑलवेज वर्क क्लियर ऑफ सस्पेंडेड लोड हेड एंड फूड प्रोडक्शन. जब भी आप कम करते हैं तो आपका लोड और जो आप आपके आप वर्क कर रहे हैं तो सेफ्टी शूज ऑफ वियर करें. अवॉइड ट्रैकिंग हजार्डस मटेरियल, लॉक आउट ऑफ एनर्जी सोर्सेस, स्विच ऑफ मेन सप्लाई ऑलवेज, हैंग अ टैग दैट इज वर्क इन प्रोग्रेस. जब भी आप काम कर चुके हैं तो मशीन बंद कर दीजिए. कोई भी मशीन हो, कोई भी मशीन जिसमें इलेक्ट्रिसिटी इस्तेमाल होता है उसको बंद कर देना चाहिए और लॉक आउट ऑफ एनर्जी सोर्सेज, जो भी एनर्जी सोर्सेज है उसको उसके बाहर अपने निकल जाना चाहिए. अवॉइड लैक ऑफ ऑक्सीजन ऑन अ प्लेस दैट कुड कॉज इमीडिएट रेस्पिरेटरी फेलियर. तो ये भी एक इम्पोर्टेंट पॉइंट है हमारा. तो यू शुड टेक केयर ऑफ दिस थिंग्स और सेफ्टी प्रिकॉशन. इसी तरह बी श्योर यूज ऑफ नॉर्म्स कंप्रेस गैस सिलेंडर. आप अगर कंप्रेस गैस सिलेंडर अगर आप इस्तेमाल कर रहे हैं तो चाहे वो ऑक्सीजन के सिलेंडर हो या किसी और गैस के सिलेंडर हो या कुकिंग गैस के सिलेंडर हो, एलपीजी हो, सीएनजी हो, तो आपको बहुत केयरफुली उसको यूज़ करना चाहिए और उसके नॉर्म्स पढ़ना चाहिए. एलिमेंट द फायर हजार्ड्स, ऐसी जगहों पर जहाँ फायर हजार्ड उसे तो ऐसी चीज़ें नहीं रखना चाहिए जो आपको बहुत जल्दी पकड़ लेती हैं, या ऐसी जगह से बचना चाहिए जहाँ पर आग के बढ़ने के चांसेस. रिपोर्ट ऑल मिसेस इंसिडेंट इंजरीज एंड इलनेस इमीडिएटली. अगर कहीं पर आप कोई चीज़ भूल जाते हैं या कोई इंसिडेंट आपसे हो जाता है या कोई इंजरी आपको होती है या आपको कोई बैड हेल्थ फील होती है तो आपको फौरन रिपोर्ट करना चाहिए. उसके लिए आपने वेट नहीं करना चाहिए वरना बड़े कॉन्सिक्वेंसेस होते हैं, बड़े उसके साइड इफेक्ट और बैड इफेक्ट होते हैं. इन्फॉर्म सुपरवाइजर ऑफ अनसेफ कंडीशन. अगर कोई ऐसी जगह है जहां आपको लग रहा है कि सेफ्टी नहीं है, इसलिए आप देखिए कि हमेशा फैक्ट्री में या कोई भी कंस्ट्रक्शन साइट पर आप बोर्ड देखेंगे, सेफ्टी फर्स्ट, बी केयरफुल, है ना, थिंक सेफ्टी फर्स्ट. का मतलब ये कि सेफ्टी जो रूल्स है, जो नॉर्म्स है, दे आर फर्स्ट एंड देन ओनली द वर्क विल बी डन अकॉर्डिंगली. प्रिवेंट द स्लिप्स एंड ट्रिप्स, नेवर ओवरराइड इंटरलॉक सेफ्टी स्विचेस. ओके, इन्फॉर्म सुपरवाइजर ऑफ अनसेफ कंडीशन. इफ यू फील द अनसेफ कंडीशन देन यू इन्फॉर्म द सुपरवाइजर. नेवर रिमूव इक्विपमेंट, ग्राउंडिंग स्ट्रैप्स और लीड्स. ऑलवेज रिमूव ऑल रिंग्स, ब्रेसलेट, जो भी आप पहनते हो अपने हाथ में या गले में, जिससे कुछ भी प्रॉब्लम हो सकता है, तो ऐसी चीज़ों को आपने उतार देना है, ऐसी चीज़ों को ना पहनना है. ऑलवेज वेन वर्किंग विद द इलेक्ट्रिसिटी कीप योर लेफ्ट हैंड इन योर पॉकेट वेयर पॉसिबल टू अवॉइड वाइडिंग एन इलेक्ट्रिकल पाथ थ्रू योर चेस्ट एंड हार्ट. तो ये एक प्रिकॉशन है कि आप जब भी इलेक्ट्रिक काम करते हैं तो उल्टा हाथ आप अपनी पॉकेट में रखें ताकि इलेक्ट्रिक शॉक जो है डायरेक्टली आपके हार्ट या चेस्ट पर ना पड़े. डू नॉट वर्क व्हेन यू आर टायर्ड और टेकिंग मेडिसिन व्हिच मेक्स यू ड्रॉजी और अफेक्ट योर रिएक्शन एंड द कॉन्सेंट्रेशन. है ना, आपको नींद आ रही है, डेजीनेस है और उसके बाद भी आप कम कर रहे हो, आपको जैसे हम लोग बोलते हैं हम लैंग्वेज में झपकी लगना,
थपकी लग रही है तो ऐसे टाइम में ड्राइविंग नहीं करना चाहिए, है ना, एक्सीडेंट होने के चांस। इसी तरह वर्क में मशीनरीज आप आकर यूज कर रहे हैं और आपको झपकी लग रही है, डाउजीनेस है, तो आपने काम रोक देना, बहुत इम्पोर्टेंट पॉइंट है ये, है ना, क्योंकि आपकी लाइफ ज्यादा इम्पोर्टेंट है बनिस्बत दूसरे लॉसेस। डू नॉट वर्क अंडर पुअर लाइटिंग कंडीशन इन वेट कराची। पुअर लाइटिंग कंडीशन यानी बिजली आपका लाइट बराबर नहीं जल रहा है या बराबर इंटेंसिटी नहीं है, तो ऐसी जगह पर आपने काम नहीं करना चाहिए, अवॉइड करना चाहिए। डू नॉट वर्क इन एरिया विच आर डैम्प। डैम्प एरिया में काम नहीं करना चाहिए, आपको स्लीप होने के चांसेस है। नेवर अज्यूम अ सर्किट इज ऑफ, ऑलवेज चेक फॉर पावर विद द अप्रोप्रिएट। जब भी आप को इलेक्ट्रिसिटी का वर्क कर रहे हैं तो ये नहीं सोचना चाहिए कि सर्किट बंद है, आपने पहले सर्किट चेक करना चाहिए उसके बाद इलेक्ट्रिसिटी का काम करना चाहिए। दैट इज फॉल अंडर द सेफ्टी मैनेजमेंट सिस्टम। ऑलवेज फॉलो सेफ्टी रूल्स एंड रेगुलेशन। हमेशा आपको सेफ्टी रूल्स और रेगुलेशन को फॉलो करना है। Now there are some safety norms for wood working machine. You will see this chemistry. जब आप wood working machine पे काम करते हो, आपके background में यहाँ पर देखिए आपको दिख रहा है wood working machine. इसमें cutter लगा होता है। मैंने खुद बहुत से ऐसे workers का देखा है जिनकी उंगलियाँ cutter की वजह से कट गई हैं। क्योंकि जब भी आप काम करते हो तो आपके wood के मशीन पे बहुत ज़्यादा डस्ट के लेयर जम जाते हैं और आपको एग्जैक्ट पोजीशन ऑफ कटर दिखता नहीं और इससे आपको प्रॉब्लम होता है, आपको इंजरी होती है। वियर हियरिंग प्रोटेक्शन दैट इज सुटेबल फॉर लेवल एंड फ्रीक्वेंसी ऑफ नॉइज यू आर एक्सपोज। आपको आवाज़ अगर बराबर से सुनाई नहीं दे रही है तो आपने ऐसे टाइम में आपको हियरिंग प्रोटेक्शन पहनना चाहिए, वरना हियरिंग पावर आपकी डैमेज हो सकती है। Use gloves to protect your hand from splinter when handling wood, but do not wear them near rotating blade and other machinery parts where the gloves can catch. तो gloves आप पहन सकते हो, लेकिन जब आप कटिंग कर रहे हो और ऐसी जगह पर रोटेटिंग ब्लेड के पास आपका हाथ जाने का चांसेस है या मशीनरी से पार्ट आप यूज कर रहे हो, तो ऐसी जगह पर आपको जो gloves है वो अवॉइड करना है ताकि वो अब मशीनरीज को ना पकड़ ले, क्योंकि इंसान की सेंस क्या है, उनकी उंगलियों तक महदूद है। अगर आपका ग्लोव मशीनरीज में पकड़ा गया तो आपका हाथ भी जाने के चांसेस है, उंगली जाने के चांसेस है, इसलिए अवॉइड करना चाहिए ऐसी जगहों पर हैंड ग्लोव यूज करने का। मेक श्योर द गार्ड इज इन पोजिशन इन गुड वर्किंग कंडीशन एंड गार्ड मशीन adequately before operating any equipment. Make sure the equipment is properly grounded before use. ये बहुत ज़रूरी है कि आपका जो equipment है proper तरीके से रखा गया है ग्राउंड पर, देखना ज़रूरी है। otherwise अगर सही रखा नहीं है, जगह आपकी सही नहीं है, तो उसको थोड़े से भी फोर्स से या धक्के से वो गिरने के चांसेस होते हैं, तो इसके लिए भी आपको ये प्रिकॉशन देना है कि आपकी मशीनरी और टूल प्रॉपरली ग्राउंडेड है। चेक द कीज एंड एडजस्टमेंट रेंचेस आर रिमूव्ड फ्रॉम द मशीन बिफोर टर्निंग ऑन पावर ऑफ। जब भी आप मशीन का मेंटेनेंस करते हो तो मशीन को यूज करने के लिए आप टूल्स इस्तेमाल करते हो, किट इस्तेमाल करते हो, मशीन को चालू करने से पहले आप वापस से एक बार पूरी मशीन को चेक करो, कोई टूल मशीन में रह तो नहीं गया, गलती से छूट तो नहीं गया, गलती से गिर तो नहीं गया, फॉल तो नहीं हो गया, तो ये ज़रूरी है आपको चेक करना। इंस्पेक्ट द स्टॉक फॉर नेल्स स्टेपलर लूज नॉट और अदर डिफेक्ट बिफोर कटिंग प्लानिंग। स्टेपल है, नेल्स है और दूसरे नोट्स अगर आपके हैं तो आपको कोई भी एक्टिविटी प्लान करने से पहले यू शुड लुक आफ्टर डैट।
Make sure that all machines have start and stop button within easy and convenient reach of an operator. जो भी मशीन है मैनुअली स्टार्ट स्टॉप होना चाहिए, और अगर इलेक्ट्रिसिटी देखी है और शॉक है तो ऑटोमेटिक डिसकनेक्ट होना चाहिए इलेक्ट्रिसिटी। तो ऐसे हमको इजीली अवेलेबल बटन्स रहना चाहिए ताकि हम कन्वीनियंट जगह पर हो और ऑपरेटर कैन रीच इजीली और कन्वीनियंटली। Ensure that all the cutting tools and blades are clean, sharp, and in good working condition, and they will work freely, they will not force. Force work अगर किए तो ब्लेड के ब्रेक होने के चांसेस है और कॉन्सिक्वेंसेज ऑफ इंसिडेंट या एक्सीडेंट वो हैम्पर होता है। Turn the power off and unplug the power cord before inspecting, changing, cleaning, adjustment or repairing. जब भी आप मशीन में कोई काम कर रहे हैं तो पावर सबसे पहले बंद करना है, और कॉर्ड हो सके तो कॉर्ड जो है वो निकाल लेना है, अदरवाइज आपको प्रॉब्लम हो सकती है। इंश्योर द फ्लोर स्पेस अराउंड द इक्विपमेंट इज सफिशिएंट। जो भी मशीनरी और टूल आप यूज कर रहे हैं उसके अराउंड में आपको इस्तेमाल करने के लिए जगह अच्छी हो ताकि सेफली आप काम कर सकें। Old working machine should be fitted with the efficient and well maintained keep the area free from clutter, clean, well swept and well lit. Housekeeping and workplace design will reduce the number of injuries and incidents from slip, trips and falls. Keep the area free from water and moisture. Do not use electricity equipment outdoor in the rain. Always keep your attention on the work. If you must talk to another person, turn off the equipment first. So these are nothing but the safety and safety management system for the today's lecture, and furthermore we will see the preventive measures and other things in the coming class. If you have to take the another extra classes, then you should join with that. So today we all learned that for every work the safety is first, a safety precaution is first before start of any activity anywhere. You have learned the hifazat kya hai, meaning of the safety. You know the definition, you have seen many definitions are there, and importance of safety, also need of safety management system, and some safety norms we have seen today. Think safety and success will always be with you as long as you place safety as the first priority. सेफ्टी इज ऑलवेज वी शुड पुट फर्स्ट। और जैसे कि हम बोलते हैं ऐसे भी, जान है तो जहान है, अदरवाइज अगर आपका जान नहीं है तो आपका जहान नहीं है, यानी यू कैन नॉट एबल टू वर्क। तो आपके टूल्स, आपके हाथ पाँव पैर अच्छे हैं तो आप अच्छी तरीके से काम कर सकते हो, अदरवाइज यू कैन नॉट एबल टू वर्क प्रॉपरली। So this is what is the all about the safety. So we will stop here and we will continue as per the timetable. Also, if there is some requirement, then also we will put anything you have to ask, you can ask. You have to prepare presentation or chart or model for your macro project work.